हेलो गाइस, आज हैं आप ड्राइंग स्टार चैनल पर। ये देखिए, आज मैंने एक पिक्चर बनाया है। यहाँ पर एक छोटा सा गमला है, उसके अंदर 2 येलो कलर के फूल लगे हैं। और यहाँ पर एक छोटा सा अलमारी है। यहाँ पर एक छोटा सा तालाब है। यहाँ पर एक छोटी सी रोड है और यहाँ पर बड़ी रोड है जहाँ पर बड़ी बड़ी गाड़ियाँ जाती हैं। और यहाँ पर पहाड़ है और यहाँ पर एक सूरज है और 2 बादल। और यहाँ पर सूरज ढला हुआ है, पर इस वक्त सूरज ढलने वाला है, वो भी 2 घंटे बाद। और ये देखिए, यहाँ पर मैंने पत्थर लगाए हैं, पर पत्थर के लिए मेरे पास पत्थर कलर नहीं था, इसीलिए मैंने यहाँ पर वाइट कलर कर दिया। पत्थर भी दिखते हैं ऐसे, और क्लाउड के लिए तो वाइट कलर है ही। तो गाइस, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। बाय बाय, भूलिएगा नहीं, और ये पिक्चर देख लीजिए।